जीवन में जो कुछ होता है, ये क्या बोल रहा है मानव को भाई? जो बात सुख दुख सुनो। मिलता है, उसके पीछे विधि की कोई योजना होती है। इतना अच्छा बात बोल रहा है। मानव अल्पज्ञ है, वो भविष्य को नहीं जानता। अब तनिक पीछे की ओर दृष्टि डालकर देखो तो विधि की योजना का पता चलता है। तो जो कुछ होता है भले के लिए ही होता है, ऐसा मानकर सुख दुख को भोगना चाहिए। विधाता दुख शिक्षा के लिए देता है और सुख मानवता की परीक्षा के लिए।